नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम सब मिलकर रेस्टोरेंट स्टाइल छोले मसाला बनाएंगे जो हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम छोले और आलू को बॉईल कर लेंगे। इसके लिए हमने 250 ग्राम छोले लिए हैं जिसको हमने रात भर भिगो के रखे हैं, और 2 आलू को छोटी छोटी पीसेस में कट कर लिया है। इसके साथ 1 दालचीनी का टुकड़ा, 2 से 3 इलायची, लौंग, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी को एक साथ मिलाकर कुकर में बॉईल कर लेंगे। अब कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल गरम करके उसमें 2 तेज पत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची और लौंग को ऐड करेंगे। इसमें एक चॉप्ड किया अनियन को फ्राई कर लेंगे। अगर आपको हमारा रेसिपीज पसंद आ रही है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अनियन थोड़ा फ्राई हो जाए तो इसमें 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट को अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कच्चापन न निकल जाए। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, 1 टेबलस्पून चना मसाला, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें 2 ग्रीन चिलीज और 2 टमाटर का पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे ढक के कुछ मिनट्स के लिए कुक कर लेंगे। प्लीज सब्सक्राइब योर चैनल किचन 11। इसके बाद इसमें हम कुक किया चना को अच्छे से मसालों के साथ मिला लेंगे और इसे ढक के कुछ देर के लिए पका लेंगे। लास्ट में हम 1/4 टीस्पून गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया पत्ता देके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए हमारा छोले मसाला तैयार है। Thank you for watching. Take care and save water.